वाह पिंकी, ये बाइक कितना सुंदर है ना। अरे अरे तुम लोगों को हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बाइक को हाथ लगाने की? निकल जाए ऐसे। अरे रिंकी और पिंकी रो क्यों रहे हो? मैं हूँ ना, तुम्हारी पापा अभी जिंदा है। चलो मैं तुम्हें नया बाइक बना के देता हूँ। चलो यार, ये अमीर लोगों की सीने में क्या दिल नहीं है? मेरी छोटे छोटे बच्चे उसके बाइक को क्या छू लिया? उसने तो मेरे बच्चों को रुला ही दिया। उस मोतीलाल ने मेरी बच्चों को रुला दिया ना। अगर उससे भी बढ़िया मैंने बाइक नहीं बनाया तो मेरा नाम भी रामू नहीं। दोस्तों, भले ही मैं गरीब हूँ, लेकिन मैंने सुना है वीडियो बनाने से लोगों की हालात में थोड़ा सुधार आती है, इसलिए मैं दिन रात मेहनत करता हूँ। प्लीज दोस्तों, इस गरीब को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। प्लीज एक बटन ही तो दबाना है। चलो ये बाइक तो बन गई, बच्चे देखकर बहुत ही खुश हो जाएंगे। पापा बहुत मजा आ रहा है। दोस्तों, पापा के लिए वीडियो को लाइक कर